Hello student, welcome to the another online video of RC Education Hub Bansurpetan. So let's continue chapter number 6, class 10. Before that we were discuss about the integrity system, okay? And today let's discuss about the filtration, filtering unit or the functional unit of kidney. Before that I am telling you that if you discuss about the diagram of kidney, it is a bean shape and it having the millions of nephron or filtering unit, okay? If we can discuss about a single unit, then the structure of the single unit is this. It is the nephron. Okay, as you can see that the structure of nephron and it is divided into or consists of many parts. Okay, so let's start. So here you can say here is a capsule like structure that is known as Bowman's capsule. Okay, there is a capsule like structure or cup like structure. आप इसको क्या कह सकते हैं? Cup shaped. Okay, it is a cup shaped structure and it is known as Bowman's capsule. Okay, this Bowman's capsule having the network like structure or filtrating unit that is known as glomerulus. It is the glomerulus, so this part is known as glomerulus where filtration of the blood takes place. Okay, these are the afferent and efferent arteries which carry the blood, as well as the afferent artery, it is also connected with the proximal convoluted tubules and distal convoluted tubules. How they help? They do the reabsorption process. Okay. So what happened? The blood enter into the kidney and into the glomerulus. If the question they are asking which is the filtrating unit, the filtration unit of the kidney, then it is the glomerulus. Glomerulus वो part है जहाँ पे blood की filtration होती है. Okay. Blood की filtration के बाद क्या होता है? जो भी pure blood है, that should be entered again back to the kidney. बट क्या होता है यहाँ पे जो वेस्ट है जो भी रिमूवल होता है दैट शुड बी पास थ्रू दिस ट्यूबुलर पार्ट. ओके, यानी जो प्योर ब्लड है वो तो वापस चला जाता है और जो भी इम्प्योर पार्ट है, ओके, जो भी हार्मफुल वेस्ट है वो कहाँ जाते हैं? इस ट्यूबुलर पार्ट में जाते हैं. अब ये ट्यूबुलर पार्ट इसको टू पार्ट में डिवाइड किया गया. वन इज पीसीटी, प्रोक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूबल. ओके, प्रोक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूबल या ट्यूबुलर पार्ट. Okay, and this is the distilled convoluted tubule. So it is the tubular part through which all the waste should be moved. आप देख रहे हैं ये जो afferent arteriole है, that is also rotate or it is just move around the PCT and DCT, जहाँ पे ये reabsorption का काम करता है. Is that clear? उसके बाद जो भी waste है वो move करता है इस tubular part से and that is collected into the collecting duct. यानी जो भी waste collect होता है वो कहाँ होता है? Collecting duct में collect होता है. ओके, और कलेक्टिंग डक्ट से फिर वो कहाँ जाता है वेस्ट? यूरेटर में. आपको याद होगा एक्सक्रेटरी सिस्टम में हमने कैसे बनाया था? किडनीज है, ओके, किडनीज से यूरेटर कनेक्ट है, उसके बाद यूरेटरी ब्लडर एंड देन यूरेथ्रा. तो देखिए यहाँ पे जो किडनी में होते हैं फिल्ट्रेटिंग यूनिट, उनको हम बोलते हैं नेफ्रोन. ओके, ये नेफ्रोन का स्ट्रक्चर है. पूरा का पूरा जो भी फिल्ट्रेशन होता है, जो भी वेस्ट का कलेक्शन होता है, वो कहाँ होता है? कलेक्टिंग डक्ट में होता है. तो आप वापस समझिए, इसको वोमेन कैप्सूल है, एक कप शेप्ड स्ट्रक्चर है जिसके अंदर ग्लोमेरुलस होता है. ग्लोमेरुलस का काम क्या होता है? फिल्ट्रेशन करना. ब्लड का फिल्ट्रेशन यहीं पे होता है, प्योर ब्लड वापस चला जाता है और जो भी इम्प्योर ब्लड है या आप इम्प्योर वेस्ट जो भी है, ओके, ब्लड नहीं कह सकते, जो भी वेस्ट है इम्प्योर, अंडरस्टैंड, जो साल्ट है, यूरिया है, वॉट एवर इज देयर, दैट कम थ्रू दिस ट्यूबुलर पार्ट. ओके, और इस ट्यूबुलर पार्ट से मूव करता हुआ वो कहाँ कलेक्ट हो जाता है? कलेक्टिंग डक्ट में. अगर कोई भी यूजफुल कॉम्पोनेंट इसमें बच भी जाता है फिल्ट्रेशन के बाद भी और इसमें एंटर कर भी जाता है, तो ये भी जो भी आपको आर्टरियल दिख रहे दे रही है, ये क्या करती है? यहाँ से रीअब्जॉर्प्शन का काम कर लेती है. इज दैट क्लियर? यानी वो भी जो यूजफुल कंपोनेंट है उसको एब्जॉर्ब कर लेती है वापस से, और वेस्ट कहाँ कलेक्ट होता है? कलेक्टिंग डक्ट में. ओके, कलेक्टिंग डक्ट के बाद जो वेस्ट है वो कहाँ जाता है? इस यूरेटर में. भाई किडनी के अंदर नेफ्रन का काम हो गया, ओके, कलेक्टिंग डक्ट में वेस्ट कलेक्ट हो, वो फिर कहाँ आएगा? यूरेटर में. यूरेटर से यूरिनरी ब्लडर में और फिर यूरेथ्रा के थ्रू बाहर रिलीज हो जाएगा. इज दैट क्लियर बेटा? सो दिस इज द डायग्राम ऑफ nephron. I hope you can understand it. Okay, have a good day. Goodbye.